अस्सलामुअलैकुम जी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हाउ टू प्लेस फिंगर ऑन कीबोर्ड। इन कीबोर्ड पर जो दुरुस्त तरीका होता है टाइपिंग का, फिंगर रखने का, वो कौन सा होता है। ठीक है, आप अपने हाथ को कैसे कीबोर्ड के ऊपर बैलेंस करके रख सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। देखिए, बहुत से लोग होते हैं, आपने देखा होगा, वो एक हाथ से टाइपिंग कर रहे होते हैं। ठीक है, जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए। हाँ, ठीक है, आप टाइपिंग ठीक कर रहे होते हैं, लेकिन आपकी टाइपिंग स्पीड नहीं बढ़ती। एक दूसरा ये है, जब भी आप कहीं जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, कहीं आप जॉब करने जाते हैं, तो आपको जब ये एग्जामिनर देखता है कि ये वन फिंगर से जो है टाइपिंग कर रहा है, तो वो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल पहले ही राउंड में निगलेक्ट कर देता है, क्योंकि उसको पता है कि जो टाइपिंग का बेस्ट तरीका है वो ये तरीका नहीं है। ठीक है, तो टाइपिंग का बेस्ट तरीका क्या है, ठीक है, वो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। ठीक है, देखिए, सबसे पहले आपके सामने जो आपका कीबोर्ड है ना, वो बिल्कुल जो है ना रिलैक्स मोड में होना चाहिए, यानी कि वो हिले ना। ठीक है, आसपास से जो है ना बिल्कुल नीचे सख्त चीज़ होना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स हो। और आपने अपने आप को जो है ना कुर्सी पे जो है वो बिल्कुल रिलैक्स करके जो है ना अपनी सीट पर बैठना है। ठीक है, बिल्कुल स्ट्रेट, कमर को आपने बिल्कुल स्ट्रेट रखना है। ठीक है, ऐसे बिल्कुल स्ट्रेट रखेंगे, उसके बाद आपका हाथ जो है ना इस कीबोर्ड पे बिल्कुल बराबर आ जाएगा। ठीक है, देखें, जो बेस्ट तरीका है ना, सबसे बेस्ट तरीका वो है दोनों हाथों से टाइपिंग करना। ठीक है, डबल हैंड टाइपिंग, और यही पूरी दुनिया में इसी को सबसे फास्टेस्ट टाइपिंग माना जाता है। ठीक है, आपने क्या करना है, ये आपका आ गया लेफ्ट हैंड, ये आपका आ गया राइट हैंड। ठीक है, राइट हैंड की जो ये वाली फिंगर है, ये आपने रखनी है इधर। ठीक है, और ये वाली जो फिंगर है ये रखनी है आपने जे पर। ये वाली जो फिंगर है ये आपने रखनी है इधर के पर। ये वाली जो फिंगर है ये रखनी है एल पर। और ये वाली जो फिंगर है ना छोटी, ये आपने रखनी है इस पर, सेमी कॉलन पर। ठीक है, जबकि जो आपका लेफ्ट हैंड है ना, वो आपने ये वाली जो उसकी उंगली है ना, ये सबसे छोटी वाली, वो आपने ए पे रखनी है। उसके बाद ये वाली जो उंगली रखनी है एस पे रखनी है। उसके बाद ये वाली उंगली डी पे, ये वाली एफ पे, और ये वाला जो अंगूठा है ना, ये आपने स्पेस बार पे रखना है। ठीक है, अब इन दोनों अंगूठों का जो पर्पज़ है ना, जो दोनों, वो सिर्फ और सिर्फ स्पेस बार है। ठीक है, अगर आप यहाँ से कोई टाइप कर रहे हैं तो यहाँ से अगर आप कोई स्पेस बार देना है, आप इस फिंगर से स्पेस बार प्रेस करेंगे। अगर आपने यहाँ से कोई टाइप कर रहे हैं तो यहाँ से अगर आपको स्पेस देनी है तो आप यहाँ से स्पेस देंगे। ठीक है, ए एस डी एफ पर आपकी ये फिंगर्स होनी चाहिए। जी और एच पर आपकी कोई फिंगर नहीं होनी चाहिए। अगर आपने जी प्रेस करना होगा तो इसके साथ इस तरह करेंगे, एच प्रेस करना होगा तो इसके साथ इस तरह करेंगे। ठीक है, जे के एल और सेमी कॉलन पर आपकी ये चार होंगी होनी चाहिए। ये वाला जो आपका अंगूठा है ये आपकी स्पेस बार के ऊपर दोनों होने चाहिए। ठीक है, अब ऊपर वाली अगर रो में से कुछ लिखना है, यहाँ से यू और वाई अगर में से कुछ लिखना है तो ये वाली फिंगर यूज़ करेंगे। ठीक है, अगर यहाँ से टी और वाई में से कुछ यूज़ करना है तो ये वाली फिंगर यूज़ करेंगे। ठीक है, आर टी में से कोई यूज़ करना है तो ये यूज़ करेंगे। ठीक है, इसी तरह अगर क्याऊ क्याऊ लिखना हुआ, ठीक है, वर्डिंग में क्याऊ लिखना हुआ तो ये सिर्फ ये वाली, ठीक, ये वाली उंगली आपने नहीं हिलानी, ये वाली यहाँ से ये जंप करना है, क्याऊ ई और डी के बाद ये ई। ठीक है, क्यू डब्ल्यू फिर ई इसके साथ, फिर आर और टी इसके साथ। ठीक है, ये फिंगर। इसी तरह वाई प्रेस करना है तो ये, ठीक है, यू प्रेस करना है तो ये, आई प्रेस करना है तो ये वाली फिंगर, ओ प्रेस करना है तो ये वाली फिंगर। ठीक है, अब लास्ट पर आ गया पी। पी अब कैसे आप करेंगे, पी के लिए आपने, ठीक है, ये वाली फिंगर यूज़ करनी है, ये वाली पी, और ओ ये वाली, क्यू क्यू और डब्ल्यू के लिए ये वाली। ठीक है, ई के लिए आपने प्रेस करनी है ये वाली, आई के लिए आपने प्रेस करनी है ये वाली, और यू के लिए आपने प्रेस करनी है ये वाली, आर के लिए आपने प्रेस करनी है ये वाली, और वाई के लिए आपने प्रेस करनी है ये वाली, और टी के लिए आपने प्रेस करनी है ये वाली। ठीक है, ये तो आ गई होम रो। ठीक है, ये आ गई अपर रो। अब लोअर रो, जो नीचे वाली रो होती है, उसको आप कैसे प्रेस करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम यहाँ से इधर इधर वाली रो को देखते हैं। ठीक है, लेफ़्ट लेफ़्ट जो हमारी फिंगर्स होती हैं उसके साथ हम कौन कौन सी कीज़ को प्रेस कर सकते हैं, हम वो देखते हैं सबसे पहले। ठीक है, सबसे नीचे आ गया जी। जी आपने, ठीक है, ये वाली उंगली इस वक्त भी ये वाली फिंगर यहीं पे रखनी है। ठीक है, और आपने जी प्रेस करना है तो ये वाली फिंगर, ये वाली फिंगर है, ये जी जी प्रेस हो गया नीचे। ठीक है, अब उसके बाद एक्स प्रेस करना है, फिर भी यही वाली। ठीक है, ये वाली। अब एक्स के बाद अगर आपने ये सी प्रेस करना है तो ये वाली फिंगर, ये, ठीक है, यहाँ से इसी तरह ये। ठीक है, उसके बाद अगर वी प्रेस करना है तो एफ, इसी तरह ये वी, एफ से उठाएंगे वी पर आ जाएगा। ठीक, उसी तरह अगर बी तक तो ये बी। ठीक है, अब इस तरह इस राइट हैंड साइड के नीचे आ जाता है।
एन प्रेस करना है तो जेएस उठाएंगे एन, बी प्रेस करना है बी आप इस वाली फिंगर से भी कर सकते हैं, इस वाली फिंगर से भी कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ गया एम, एम भी आप इसी फिंगर से, ठीक है। उसके बाद आ गया ये वाला आ गई लेफ्ट ब्रैकेट राइट ब्रैकेट या कॉमा या डॉट, ये आप कैसे करेंगे, ठीक है। इसके लिए आपने क्या शिफ्ट दबाना है, ठीक है। शिफ्ट आपने इस तरफ वाला दबाना है, ये वाली उंगली आपने रखनी है शिफ्ट पर, ठीक है। ये शिफ्ट पर रखेंगे ये वाली, और उसके बाद इस तरह करेंगे, ठीक है। अब आपने अगर ये दबाना है तो ये दबाएंगे, ये दबाना है तो ये दबाएंगे, ये दबाना है तो ये दबाएंगे, ठीक है। इस तरह आपने काम करना है। अब अगर आपने ये वाली कीज़ यूज़ करनी है ना, तो इसके लिए भी आपने क्या दबाना है, शिफ्ट दबाना है और यहाँ से हाथ उठा लेना है, ठीक है। यहाँ से ऐसे इन दो के साथ ये वाली, फिर ये वाली तीन इन तीन के साथ, अगर नीचे वाली तीन में से करना है तो वो इन तीन के साथ, ठीक है। तो ये थी हाउ टू प्लेस फिंगर ऑन कीबोर्ड, ठीक है। उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इंशाल्लाह, उसमें मैं आपको बताऊंगा होम रो, ठीक है। फ्री टाइपिंग कोर्स है, कंप्लीट कोर्स में इस चैनल पे अपलोड है, और प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं, ठीक है। बहुत से लोग जो है ना वो पेड पेमेंट्स वगैरह करके पेड कोर्सेज करते हैं टाइपिंग के लिए। हम आपको यहाँ पे फ्री ऑनलाइन जो है ना टाइपिंग कोर्स सिखाएंगे। उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें, ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।